तेरी चाहते तेरा अंदाज दिल में छुपाया है बरसों से ये राज दिल में। तेरी चाहते तेरा। आज मेरे पास बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, बंगला है, गाड़ी है। क्या है तुम्हारे पास? मेरे पास माँ है। अरे अरे ये क्या, दो चाय क्यों? एक कप वापस ले जाओ, एक कप वापस ले जाओ। लेकिन मैं भी तो पीऊंगा। अरे यार, दो दोस्त एक प्याले में चाय पियेंगे, इससे दोस्ती बढ़ती है क्या? अच्छा। मोगेम्बो खुश हुआ, और हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। वो कागज तूने चोरी किया ना? तूने चोरी किया ना? और साले। अच्छा, तेरे को कुछ लगा वगैरह नहीं, तो फिर इतना जोर से काय को चिल्ला रहा है? स्टाइल है बाबू भैया, राजू का स्टाइल। ये बाबूराव का स्टाइल है। तुम अपने आप को बहुत पसंद करती हो ना? बहुत। मैं अपनी फेवरेट हूँ। अब तो मौजी सटक ली है। जय कांचिक रे आली रे आली, आता तुझी बारी आली। डोंट एंग्री मी, जो मैं बोलता हूं वो मैं करता हूं, और हाँ, जो मैं नहीं बोलता हूं वो मैं डेफिनेटली करता हूं। चीते की चाल, बाज की नजर और बाजीराव की तलवार पर संदेह नहीं करते, कभी भी मात दे सकती है।